गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपका फिर एक बार स्वागत है हमारे फार्म के व्लॉग में। हमने डेयरी फार्मिंग का बिज़नेस स्टार्ट किया है, जो हमारा फार्म में बनकर रेडी हो गया। आज हम बताएंगे हमारा 2 महीने का पेमेंट आया नहीं, अभी 1 महीने का आया है। जो टोटल पेमेंट आया है वो आया है 32,000, 32,000 रुपया आया है। उसमें से लगभग 14,000 रुपया हमारा खर्चा आ गया है, लगभग 18,000 रुपया हमारे लिए बच गया है। हम 2 भैंस लाए हैं, एक ये है एक ये है। हमारे डेली फार्म के व्लॉग देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारी जर्नी कंटिन्यू रहेगा, प्लीज़ सब्सक्राइब करें।